to GS Code. I am Abhishek Saxena, and today I am joined by another UPSC rank holder, Suyash Kumar Singh. He achieved a rank of 159 in the UPSC Civil Services Examination 2023. But that's not all about him. While he scored such a spectacular rank in the year 2023, he was already serving in the Indian Audit and Account Service from the 2022 batch. Before that, he has worked with corporates like Barclays. He is in chemical engineering from IIT, and he is an Olympiad medal holder as well. So, a go-getter and achiever since his early days. Welcome, Suyash. Many congratulations. Thank you. Thank you so much. Thank you so much for welcoming me. Thank so, Suyash, I mean, this question would be too cliched if I say, what has changed? Because you have actually transitioned, you were already serving in a particular service, and now you are going to probably get into the Indian Police Service, right? Yes. But how has the journey been in terms of preparing, continuing to persevere, while being in the service? So this attempt. This attempt. Okay. It wasn't easy, I'll say. Because I was in training. I got selected into the Indian Audit and Account Service in the 21 exam. So I was under training. We have our academy in Shimla. And so we used to be occupied from 9:30 to 5, and then there were the occasional events were there, extracurriculars were there, and Saturday treks were there, and cultural events were there. But so it was hard to find time to study. But I think that I had been preparing for a few years till then. So I guess it was about distilling that knowledge and just relaxing and giving the exam while being relaxed. So that helped so me. So while I gather that it is not that you are suggesting a casual approach, but you were in a way composed, mm-hmm. and you were in a way trying to take things as they come. Yes. Right. I'm not getting overly possessive about it. So casual is when you're not putting in the work. So I was already putting in around 10 to 12 hours of work every day. That's a different part. That 9 hours of that was my duty towards the academy. So I had very little time left for preparation, but I had already read all the foundational material and so on. And at the end of the day, it's an exam about thinking also. So you have to think about what you are reading rather than only reading lots of sources. It's about the mind game. Yes. Yes. So what I mean, a lot of aspirants who are starting with their preparation are going to watch this session. Mm-hmm. So what is the mental framework? Because the study, the hard work, I mean, that is something that we all know. Mm-hmm. What is the mental framework that one needs to have? And I'm sure you also graduated in scales about it. Yes. But what can you tell us about it, that a candidate should have this kind of a mental framework to actually get through and basically cut the chase? See, so as we say, then hindsight is 20/20. So after preparing for a few years, and so this was, I have given, in total, I have given 5 attempts, and my journey has been like a ladder. So in the first attempt, I failed prelims by around 0.66 marks. In the second attempt, I failed mains. In the third attempt, I gave interview, but could not make it to the final list. Then in the fourth attempt, I got 262, and this was my fifth attempt, and I got 159. So there have been multiple learnings over these years. So one thing I would like to say is that exam, if you want to clear the exam quickly or like faster than others, faster than the competition, then you have to prepare for the exam, and a certain kind of focus is very important. So because it's very easy to get lost into so much material that's available, so much information is there. Newspaper itself, if you keep reading, you know, it takes 2 or 3 hours. So it's very important to do the right things and avoid the wrong things, or what many people say is benefit to cost ratio. So focus is very important. So first of all, strategy, good strategy wherein there's an optimal use of resources of your time, and then sticking to that strategy
And in parallel, you have to keep revising it also to see that you're working towards the exam and what will benefit you in clearing the exam rather than, you know, making wild efforts without the proper guidance, I'll say. So, that brings me to my a question. 5 attempt ho gaye. Ji. Ek baki hai. Ji. To dena hai? Nahi, mera ho gaya. Acha, ho gaya. Ji. Theek hai. So, so the young lad here is satisfied with 5th attempt in getting into the IPS is now going to be completely focused on IPS. Aapne guidance ki baat kar. Ji. कितना महत्व रखती है गाइडेंस क्योंकि आप उत्तर प्रदेश से आते हैं जिसे हम हिंदी हार्टलैंड का एक बहुत कोर हिस्सा मानते हैं एंड देयर आर मेनी कैंडिडेट्स जो कि अंग्रेजी से उतने वेल वर्स्ड नहीं है जी इम्तिहान जरूर अंग्रेजी में दे रहे हैं बट दे आर नॉट सो वेल वर्स्ड विद इंग्लिश तो दो चीजों का आप मुझे बताइए कि आपके अनुसार क्या होना चाहिए इन द सेंस दैट फर्स्ट ऑफ ऑल इफ आई एम नॉट वेरी गुड इन इंग्लिश Mm-hmm. Yet I am giving the exam in English because I am comparatively very bad in Hindi when it comes to the theory part, the static, the study part of it. Mm-hmm. Right? So, इसमें मुझे क्या करना चाहिए? और दूसरी चीज़ ये कि जो लोग बिल्कुल अंग्रेजी से परे हैं, and there have been a lot of debates about vernacular, you know, medium getting selected and all mm-hmm. that. So, what's your view on this? इन दो चीज़ों देखिए पहला तो आपने बोला कि गाइडेंस को लेके बोला तो वो अभी हम बाद में बात करते हैं पहले ये लैंग्वेज की आपने थोड़ी सी बात करी मैं इस पर कॉमेंट करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि मेरा बैकग्राउंड हमेशा से थोड़ा सा इंग्लिश ओरिएंटेड रहा है तो मतलब जैसे स्कूल लेवल पे ICSE और मतलब इंग्लिश मीडियम ही एजुकेशन हाँ मतलब मेरी भी अच्छी थी मेरी अच्छी थी मैं ऐसा मतलब बोलना चाहूँगा फिर कॉलेज में भी इंग्लिश मीडियम होता है फिर तो मतलब मेरे को एज सच कभी लैंग्वेज इशू नहीं आए तो मतलब कहीं ना कहीं देखिए वर्नाकुलर में है थोड़ा सा डिसएडवांटेज स्पेशली जो मीडिया है अवेलेबल स्पेशली जैसे न्यूज़पेपर्स है नेशनल न्यूज़पेपर्स है तो द क्वालिटी ऑफ रिपोर्टर जो है आपका हिंदू में या इंडियन एक्सप्रेस में है रादर देन उसको आप कंपेयर करिए जो अगर हिंदी डेलीज आते हैं हिंदी नेशनल न्यूज़पेपर्स हैं तो थोड़ा सा स्पेशली क्योंकि एग्जाम जो है अभी जो UPSC का है वो काफ़ी एनालिटिकल अप्रोच ऑफ जो आपका माइंड का अप्रोच मांगता है तो उसमें ये न्यूज़पेपर पढ़ के ही करेक्ट इश्यूज के बारे में करेक्ट सोचना एक जिस लेवल की ओपिनियन आपको न्यूज़पेपर्स वगैरह से मिल रही है तो वो थोड़ा सा डिफरेंस आई थिंक बनाता है बट अदरवाइज अगर आप कोचिंग मटेरियल्स की बात करें तो आई थिंक हिंदी मीडियम में भी बहुत अच्छा मटेरियल अवेलेबल है और मेरे जैसे साथी भी हैं जो मैं ट्रेनिंग वगैरह कर रहा हूँ अभी सर्विस में हूँ मेरे साथी हैं हिंदी मीडियम से जिन्होंने एग्जाम दिया है और निकाला है तो बिल्कुल निकाला जा सकता है लेकिन इस चीज पे आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा क्योंकि एक चीज है कि आप हिंदी से निकालें लेकिन इंग्लिश को आप इग्नोर नहीं कर सकते इन द लॉन्ग टर्म ऑल्सो आप सर्विस में आ जाएंगे और आज का जो वाइडर वर्ल्ड है जिस तरफ जा रहा है टेक्नोलॉजी अभी क्या है मे बी ChatGPT जैसे मॉडल से वर्नाकुलर्स काफी इक्वल फुटिंग पे आ जाए बट अदरवाइज थोड़ा सा स्पेशल एफर्ट डाल के उसको कवर अप किया जा सकता है और गाइडेंस के बारे में आप क्या कहेंगे हाउ बिकॉज सी एनीबॉडी हु माइट बी इंटेलिजेंट बहुत समझदार हो सकता है बहुत चतुर हो सकता है कोई एक अभ्यर्थी लेकिन एक गाइडेंस एक ऐसी चीज है कि इट हेल्प्स यू कट द लॉसेस इन द लॉन्ग रन ठीक है अ पर्सन हुज इंटेलिजेंट विल समहाउ फाइंड अ वे बट गाइडेंस का क्या रोल आप समझते हो आपके लिए गाइडेंस कहां हेल्प करेगी देखिए इसमें पहली बात तो मेरा पर्सनल एक एक्सपीरियंस ये है कि मैंने GS की कोचिंग नहीं करी थी तो स्टार्टिंग में मैंने जब थोड़ा सा रिसर्च किया कि एग्ज़ाम देना है तो थोड़ा यूट्यूब पे नॉर्मली आजकल हम रिसर्च करते हैं थोड़ा गूगल करते हैं टॉपर्स के जो ऑलरेडी टॉपर्स रह चुके हैं उनके व्यूज़ देखते हैं तो बहुत ज़्यादा ऐसा व्यू मिला कि यार कोचिंग की इतनी ज़रूरत नहीं है मार्केट में सारा अवेलेबल है मटेरियल बट इस अप्रोच में एक फ्लॉ है जो आपको कोई बताता नहीं है वो ये है कि मार्केट में बहुत सारे फैक्ट्स आपको मिल जाएंगे डेटा मटेरियल सब मिल जाएगा लेकिन एग्जाम को ऐसा अप्रोच कैसे करना है या एक एफिशिएंसी कैसे लानी है अपनी प्रिपरेशन में वो आपको एक थोड़ा सा जो सीजन्ड टीचर है जिस पे आप भरोसा कर सकते हो वो आपको बता सकता है बिकॉज अब जैसे मैं भी हूँ तो मैंने अब इतने साल दिया है एग्जाम इतने अटेम्प्ट्स दिए हैं सो आई हैव सम डिस्टिल्ड नॉलेज अबाउट द एग्जाम जो मेरे एक्सपीरियंस से आया है तो वो अगर मैं किसी को दे रहा हूँ तो वो मेरे 5 साल का एक्सपीरियंस दिखाता है वो कोई अगर फर्स्ट अटेम्प्ट देने निकला है तो वो ऐसे ही नहीं जज कर सकता है या उसको नहीं पता चल सकता है
तो जैसे हम बोलते भी हैं कि एक क्या है, आप अपनी गलतियां करके सीखो, एक है कि दूसरे की गलतियों से सीखो। तो गाइडेंस का बहुत बड़ा रोल है कि आप कोई ऐसे टीचर्स जो हैं यूपीएससी के, उनसे आप बात करें, आपके आसपास में लोगों ने अगर दिया है, किसी ने निकाला हुआ एग्जाम, आप उनकी बात को थोड़ा सीरियसली लेके, तो उससे क्या है, जो आपका एफर्ट्स हैं, आप मेहनत जो कर रहे हैं, वो सही डायरेक्शन में जाएगी। सो यू मीन कि अगर एक कांस्टेंट मेंटरशिप हो, एक कांस्टेंट एग्जैक्टली हैंड होल्डिंग हो, जी सो दैट कैन कट द चेस इन टर्म्स ऑफ, बिल्कुल शायद आज सूर्यश को फिफ्थ अटेम्प्ट नहीं लगता आईपीएस बिल्कुल बनने में। बिल्कुल बिल्कुल और मेरा ऐसा निजी तौर पे मानना है कि नॉलेज हैज बीन अ प्रिजर्व ऑफ द एलीट ऑफ द सोसाइटी, इट कुड नॉट हैव बीन डेमोक्रेटाइज्ड हैड देयर बीन नो इंस्टीट्यूशंस, यू नो, कोचिंग इंस्टीट्यूशंस लाइक वन ऑफ आवर्स, राइट, जीएस कोर। सो द पॉइंट हियर इज कि मेंटोरशिप जो है दैट एक्चुअली यू नो मेक्स योर पाथ समवट लेस डिफिकल्ट। तो डेफिनेटली इन दिस वेयर डू यू थिंक आर द पोल्स जहां मेंटरशिप की जरूरत पड़ती है बच्चों को? एक तो इनिशियल स्ट्रैटेजी तो हो ही गई, उसके अलावा देखिए, हर स्टेज पर ही पड़ती है। यूपीएससी इतना कॉम्प्लेक्स एग्जाम है, तीन स्टेजेस हैं, तीनों ही बहुत डिफिकल्ट है। प्रीलिम्स के लिए अलग रिक्वायरमेंट है, मेंस के लिए अलग रिक्वायरमेंट है, बहुत ज़्यादा इंटरव्यू के लिए थोड़ा अलग टाइप का अप्रोच चाहिए। तो कोई आपको एक्सपीरियंस से थोड़ा चीज़ें बता देगा, तो मेहनत तो देखिए सब कर रहे हैं, और मतलब एटलीस्ट 50% नहीं तो उससे थोड़े से कम लोग मतलब सीरियसली लगे हुए हैं, 8-10 घंटे पूरा लगे हुए हैं। बट क्या डिफरेंस होता है कि भाई, जैसे मैं हूँ, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि फर्स्ट अटेम्प्ट में पहले मैं ऐसा सोचता था कि मैं अखबार भी पढ़ के उसके नोट्स बना लूंगा और उसको एग्जाम में यूज करूंगा, ऐसे मतलब बहुत हाँ ज्यादा डेप्थ ओरिएंटेड स्ट्रैटेजी थी कि यार मैं सब कुछ एकदम, बहुत आइडियलिस्टिक गोल्स बहुत होते हैं। आइडियलिस्टिक गोल्स होते हैं कि यार सब कर लेंगे, बट उस चक्कर में कुछ नहीं हो पाता, तो आप पहले स्टेज में ही लटक गए। तो एक सही स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, आप सही तरफ जा रहे हो कि नहीं, तो वो जो एक्सपीरियंस है जिनको एग्जाम का, वो बता सकते हैं। प्लस एक चीज और होती है कि एग्जाम का पैटर्न खुद में चेंज हो जाता है। अगर आप तैयारी कर रहे हो तो हो सकता है 2 साल में एग्जाम थोड़ा अलग, जैसे लास्ट ईयर का प्रीलिम्स देखा होगा तो बहुत चेंज था, तो जो फर्स्ट टाइमर है वो हो सकता है वो एकदम देख के घबरा जाए उसको कि यार ये क्या आ गया। तो लेकिन एग्जाम की कुछ एक रिक्वायरमेंट भी है, क्योंकि अल्टीमेटली उसको ऑफिसर्स तलाशने हैं या लोगों में से निकालने हैं, तो कुछ डिमांड्स ऑफ द एग्जाम है। तो वो आपके जो, अगर कोई मेंटर है जो आपको गाइड कर सकता है इसकी तरफ कि आप बेसिकली किस तरह की तैयारी करिए, अपने अंदर क्या वैल्यूज डेवलप करिए जिसके थ्रू आप एग्जाम थोड़ा आसानी से निकाल सकते हैं। अल्टीमेटली देयर इज नो चीट सो टू से, बट देयर इज गुड गाइडेंस, मतलब जिसकी वैल्यू है। ग्रेट। नेक्स्ट मैं थोड़ा सा और स्पेसिफिक पे आता हूँ। मेंटरशिप एक पार्ट हो गया, जी हार्ड वर्क ऑब्वियसली, बट ब्लाइंड हार्ड वर्क एज यू हैव सजेस्टेड जी इज नॉट द राइट वे टू गो अबाउट इट। जी आपको नॉलेज हो जाएगा, आप बहुत सारी सारी बुक्स पढ़ लो, रेफरेंस बुक्स, या उसकी जगह किसी ने अगर ऑलरेडी उससे कुछ डिस्टिल करके नोट्स बना रखे हैं, तो एग्जाम के लिए तो आपको नोट ज्यादा हेल्प करेंगे, बाकी आपको नॉलेज तो ऑब्वियसली पढ़ने से मिलेगा, बट देन एग्जाम अगर आपको जल्दी फोकस करके निकालना है तो मेंटरशिप मेंटरशिप बहुत जरूरी है। नेक्स्ट एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो स्टूडेंट्स की क्वेरी रहती है, दैट इज अबाउट आंसर राइटिंग। आई मीन इट हैज ऑफ लेटली एंड आई हैव बीन सीइंग दिस बिकॉज़ इट्स बीन क्वाइट सम टाइम नाउ कि आंसर राइटिंग को लेके एक एनिग्मा बना हुआ जी साहब, टेस्ट सीरीज ये वो, एंड यू वर हेयर फॉर टेस्ट सीरीज आई रिमेम्बर। सो टेस्ट सीरीज और आंसर राइटिंग की राइट अप्रोच क्या है, हाउ वी शुड गो अबाउट इट, बिकॉज देर आर मल्टीट्यूड्स ऑफ ओपिनियन कि कहते हैं भाई शुरू से शुरू कर दो, पढ़ लिया तो शुरू कर दो, एंड आंसर राइटिंग इज अ ब्लैंकेट आंसर राइटिंग अ गुड वे टू गो, सेम लॉजिक दैट यू लर्न ऑन द वे, और An answer writing with a strategy is something that is far more surgical in your opinion. क्या है? देखिए मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि नाउ आई डोंट बिलीव इन कि डे वन से कुछ ऐसा आंसर राइटिंग की जरूरत होती है, क्योंकि सबने स्कूलिंग और कभी ना कभी तो इतना लिखे हैं आंसर्स कि आप एक थोड़ा नॉलेज अगर ले लेंगे पहले, तो बाद में आप फोकस करके समझ जाएंगे कि क्या लिखना है। तो डे वन वाले में एक तो ये प्रॉब्लम है, आपको पता ही नहीं है क्या लिखना है, तो उस स्टेज पे तो आप पढ़ लो, थोड़ा सा नॉलेज ले लो, तो आपको प्री निकल जाएगा। पता चला आप डे वन से आंसर राइटिंग में लगे रहे, उस चक्कर में प्री नहीं निकला, तो एक तो वो चीज है। दूसरी ये है कि आंसर राइटिंग का फायदा बिल्कुल होता है, और मेंस में एक्चुअली आपके पास नॉलेज अगर सेम भी है, लेकिन आपने अगर आंसर ज्यादा लिखे हैं, पेपर्स प्रॉपरली टाइम करके 3 घंटे में प्रैक्टिस करी है,
तो आपको डेफिनेटली एडवांटेज मिलेगा, बट उसके लिए नॉलेज थोड़ा होना चाहिए. तो दोनों का मिक्स है. सो आई बिलीव कि ऐसा डे वन वाली स्ट्रैटेजी तो उतनी सही नहीं है. थोड़ा पढ़ लीजिए, आप प्री से मेंस के बीच में भी कर सकते हैं, इतना ज्यादा मुश्किल नहीं होता. So, let's divert this conversation from और एक चीज और, हाँ एक चीज और बोलना चाहूंगा आंसर राइटिंग पे, कि आंसर राइटिंग एक तो होती है हाथ से लिखने वाली, और एक होती है कि पहले आप समझ लो कि रिक्वायरमेंट क्या है आंसर की, तो आप मन में भी आंसर फ्रेमिंग सीख सकते हो. तो जैसे कीवर्ड्स की हम बोलते हैं, या आप बहुत सारे आंसर्स पहले देख लो कि यार किसी भी क्वेश्चन का आंसर किस तरह से लिखा जाता है. जैसे स्ट्रक्चरिंग का एक इशू होता है कि किसी भी क्वेश्चन का इंट्रो होना चाहिए, उसकी बॉडी होनी चाहिए, उसका कंक्लूजन होना चाहिए. फिर हर पेपर का भी थोड़ा सा अलग अप्रोच होता है कि जीएस वन में किस टाइप की ओपनिंग हम लिखें, या जीएस टू है जैसे पॉलिटी है तो उसमें मोस्टली कंक्लूजन में क्या है आप वे फॉरवर्ड लिख सकते हो, जैसे कमिटीज वगैरह बहुत सारी होती हैं. तो इस टाइप से थोड़ा एक पेपर ओरिएंटेड अप्रोच भी होती है. तो एक तो कि हाथ से लिखने की आदत बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको मेंस लिखना होगा रोज, ऐसे लगातार 3-4 दिन तक आप रोज 3 घंटे प्लस 3 घंटे लिखोगे, तो एक वो प्रैक्टिस होती है कि आप पेपर कंप्लीट कर सको, एक जो स्पेसिफिक स्पेस आपको दिया गया है उतने में आप डिस्टिल कर सको आंसर. और अगर आपने उसको समझ लिया फिर तो क्या है, आप क्वेश्चन सिर्फ पढ़ के आप मन में सोच लो यार कि अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो मैं उसको क्या लिखूंगा, उसके क्या सब पार्ट्स होंगे. तो एक मेंटल फ्रेमिंग भी आपको थोड़ा टाइम बचा के आप ज्यादा एक तरह से मेंटली प्रैक्टिस कर रहे हो आंसर राइटिंग की. दैट्स अ चैलेंज व्हिच आई ऑफन टेल द स्टूडेंट्स एज़ वेल, दैट व्हाइल राइटिंग द मेंस एग्जाम यू हैव टू राइट 8000 ऑड वर्ड्स यस इन अ मैटर ऑफ 6 आवर्स इन अ डे एंड दैट टू ऑल सेंस. Yes. So I always tell them that don't think and write simultaneously. Yes. First think, yes. Then write. Yes. So this is one thing that has worked for a lot of students, and Suyash endorses this fact that pehle soch le aur phir likhe. Now this brings me to somewhat other things which I wanted you to share with the viewers and listeners here. Kaisa raha matlab IIT, a good corporate job, right? A wholesome career in terms of finance, prestige, and everything. Mm-hmm. Then why this turn for civil services? क्या ऐसा? देखिए दो तीन factors होते हैं किसी भी चीज के पीछे. तो पहला तो यही factor है कि मतलब I wanted to थोड़ा सा और पढ़ना चाहता था, थोड़ा और समझना चाहता था. Because अभी क्या है इंडिया में जो corporate sector है थोड़ा it's वेस्ट ओरिएंटेड है, मोस्टली MNCs होती हैं. तो आप बड़े बड़े बैंक्स में भी आप मोस्टली काम कर रहे हो तो आप वेस्ट की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते हो, तो अभी वो ज्यादा है पार्ट. तो इसलिए कभी कभी ऐसा मतलब कनेक्ट फील नहीं होता था. और प्लस मुझे पढ़ने का बहुत शौक है, तो मैंने सोचा यार UPSC करेंगे तो इतनी सारी चीजें पढ़ने को मिलेंगी जो कभी नहीं पढ़ी थी. तो एक तो वो था बहुत बड़ा. दूसरा क्या था कि थोड़ा सा फैमिली में एक माहौल भी होता है. मैं जैसे कानपुर से हूँ, यूपी से हूँ, और मेरे फादर टीचर हैं, तो हमेशा से थोड़ा एक बचपन से थोड़ा बोला जाता है. तो मैंने कभी सीरियसली नहीं लिया था, पर शायद कहीं ना कहीं वो रहता है सबकॉन्शियस में. प्लस मेरी फैमिली में थोड़ा सा ऐसे सर्कमस्टांसेस बने कि फिर मुझे लगा कि यार कि मैं ऐसा सोच सकता हूँ इसके लिए एज अ करियर. एंड मतलब मुझे तो सही लगती है वो चॉइस. वो भी अच्छा है कॉर्पोरेट सेक्टर, ऑल ऑफ माई फ्रेंड्स आर डूइंग वेरी वेल, बट आई फील मतलब कि ऐसा जो थोड़ा सेटिस्फैक्शन है वो थोड़ा ज़्यादा मिलता है सिविल सर्विसेज में. तो वैसे तो सुयश बहुत पढ़ते हैं जी, पढ़ने के शौकीन हैं. बिल्कुल, मेरी हॉबी भी रीडिंग है. अच्छा मैं पढ़ लेता हूँ किसी भी टाइप की बुक्स पढ़ लेता हूँ. मेरे को खेलना पसंद है. मैं ऐसा मतलब रैकेट स्पोर्ट्स जैसे अभी मैं इसमें हमारी एकेडमी है शिमला में, तो वहाँ पे टेनिस हम खेलते हैं. तो वहाँ मैंने टेनिस पिकअप किया, स्क्वाश पहले से मेरे को आता था, मैंने कॉलेज में पिकअप किया था, बैडमिंटन आता है, टेबल टेनिस आता है. तो मतलब ऐसे रैकेट स्पोर्ट्स मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं. ओवरऑल स्पोर्ट्स खेलना, घूमना, बुक्स पढ़ना. सो एथलेटिक हां बिल्कुल. यू हैव हैड अ एथलेटिक बेंट ऑफ माइंड. यस शुरू से, व्हिच आई डिड नॉट रिकॉग्नाइज अर्लियर. तो थोड़ा उसको इग्नोर, कॉलेज में ऐसा पार्टी ज्यादा करते थे तो उतना खेलने नहीं जाते थे. बट अभी लगता है नहीं यार मेरे को बहुत अच्छा लगता है ऐसा खेल के. ये एस्पिरेंट्स के लिए भी है. आप फिजिकल करेंगे ना, आपने बोला कि कैसे जल्दी करें, हाउ डू वी कट द चेस, कट टू द चेस, तो आप फिजिकल पे भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए. क्योंकि हो सकता है ऑन एन एवरेज ऐसा 2 साल तो लग ही जाते हैं प्रिपरेशन में. आप 1 साल पढ़ोगे, फिर एग्जाम का प्रोसेस 1 साल का है. तो फिजिकल जो, और ये मैंने बहुत सारे अपने दोस्तों में भी देखा है जो एस्पिरेंट्स थे, कि मतलब ऐसे बैठे बैठे लाइब्रेरी में पढ़ाई करते करते या सर झुकाए झुका के, और दिन भर एक्चुअली सेडेंटरी लाइफ स्टाइल में आपकी थोड़ी हेल्थ थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज हो जाती है, स्पेशली
आप अगर ऐसा मतलब घर से बाहर रह रहे हैं तो फूड चॉइसेस जो हैं आपकी, तो दैट इज अ डायरेक्ट लिंक टू द मतलब आप मेंटली आप कितने शार्प हैं, तो ये सब चीजें भी थोड़ा सा बहुत इंपॉर्टेंट है और इस पर भी फोकस करिए प्लीज. Go get a headstrong kind of an individual. You come across like that. It's a process of becoming that. So I've gone through that process. So आप देख रहे हैं. But there are a lot of people. मैं थोड़ा सा इस चीज़ पे आना चाहूँगा कि आजकल ये issue बहुत है कि mental health खास करके हम aspirants की देखते हैं. जी. Panic mode है. क्या कहना चाहेंगे इस पूरे development पे? Because exam तो आज से नहीं हो रहा. जी. Exam तो बहुत पहले से हो रहा है. पहले तो corporate sector या बाकी जगह avenues भी नहीं. जी. तो उस मेंटल हेल्थ को प्रिजर्व करने के लिए, उसकी सैनिटी के लिए क्या एडवाइस है? ये भी इशू जो है मेरे बहुत क्लोज है, क्योंकि मैंने भी एक्चुअली बहुत चैलेंजेस फेस किए हैं एग्जाम में. नॉर्मली शेयर नहीं करते लोग, बट मैं ये आज शेयर भी करना चाहूंगा कि मेरे को भी मतलब काफी बार ऐसा फील होता था, मतलब बहुत एंग्जाइटी फील होती थी. जैसे फर्स्ट अटेम्प्ट में, एक तो मैं जॉब छोड़ के आया था थोड़ा मतलब करियर में, 2 साल देने के बाद मैंने थोड़ा लेट स्टार्ट किया प्रिपरेशन, तो स्ट्रेस भी ज्यादा होता है ऐसा कॉलेज के साथ में करते करते, आई थिंक बेस्ट होता है. तो अदरवाइज थोड़ा स्ट्रेस हो जाता है यार कि आपके साथ वाले ऐसा अच्छा करने लग रहे हैं और आपको भी पता नहीं चल रहा है यार कि होगा नहीं होगा, इट्स वेरी मतलब अनसर्टेन प्रोसेस है, तो स्ट्रेस बहुत ज्यादा होता है. तो मेरे को कभी कभी तो ऐसा भी हुआ है कि जैसे फर्स्ट अटेम्प्ट में तो मेरा प्री नहीं हुआ 0.66 से, तो मैं रात भर सो के भी नहीं गया था, मतलब इतना एंग्जाइटी मेरे को पर्सनली हो जाती थी. सेकेंड अटेम्प्ट में फिर मेरा प्री हुआ, बट तब भी मेरे को ऐसा नींद का थोड़ा प्रॉब्लम था. और ये एक्चुअली आपके फिजिकल लाइफस्टाइल से भी लिंक्ड है कि आप दिन भर बैठ के पढ़ रहे हो, थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह नहीं कर रहे हो, तो थोड़ा सा इश्यूज आने लगते हैं. तो पर्सनली मेरे को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता था और इसने एक्चुअली डिले किया मेरे लिए, एक अच्छे रिजल्ट्स आने से मेरे को डिले किया बहुत ज़्यादा. तो ये एक बहुत बड़ा रोड ब्लॉक है कि आपकी मतलब आपके इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी हो सकता है बहुत ज़्यादा हो, बट आप ये क्या बोलते हैं साइकोलॉजिकल चैलेंजेस से, मे बी कि आप एक जगह बैठ के रोज एक कमरे में बैठ के सबसे कट ऑफ होकर मे बी नहीं करना चाहते. तो इस एग्जाम को निकालने के लिए खुश रहना बहुत जरूरी है, जो कि इस बार मैंने ऐसा सोचा ही नहीं कि यार, और एक हो जाता है कि आप अगर 2-3 अटेम्प्ट दे लेते हो आपको लगता है ठीक है यार, हाँ पक्के हो जाते हो कि जो होगा देखा जाएगा, मतलब आपको लगता है हाँ भाई निष्काम कर्म अब मैंने शायद सीख लिया है कि यार होता है होता है, नहीं होता है कोई बात नहीं मैं अपना दे आता हूँ देखा जाएगा, जो कि मतलब एक ऑफिसर के कंट्रोल में पूरी सोसाइटी तो हो नहीं सकती. तो ये एक एटीट्यूड अच्छा होता है डेवलप करना कि आप अपना बेस्ट दीजिए जो होगा देखा जाएगा. तो मेंटल हेल्थ चैलेंजेस को डील करने के लिए वही है, मल्टीफेसेटेड अप्रोच है, थोड़ा घर वालों से कनेक्ट रहे, थोड़ा फ्रेंड से कनेक्ट रहे, अपने ऊपर इतना प्रेशर मत बनाए, जो चीज़ें आपको खुशी देती हैं वो करें, तो आपके पढ़ाई के जो घंटे हैं वो आपको ज़्यादा इम्पैक्ट देंगे, प्लस फिजिकल एक्सरसाइज, और हो सके तो प्लीज़ मेडिटेशन थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा हेल्प करता है योगा मेडिटेशन, कुछ भी स्पोर्ट्स आप खेल लें, स्पोर्ट्स इज़ वेरी गुड, फिजिकल प्लस मेंटल आप फ्रेश हो जाओगे एकदम, किसी के साथ खेलोगे तो और मतलब ऐसा दोनों का ही माइंड फ्रेश हो जाएगा. तो ये सारे खेलते खेलते ज्यादा ग्रुप स्टडी करोगे तो वो ठीक नहीं है. हाँ, वो भी है. सो आइसोलेटिंग योरसेल्फ इन अ कोकून इज नॉट द वे अबाउट इट. सो अ लॉट ऑफ यू, आप लोग बहुत सारे ब्लॉग पढ़ते होंगे कि 3 साल तक नहीं मिला दोस्तों से फिर बना आईएएस, तो इस टाइप के ब्लॉग्स को बहुत ज्यादा सीरियसली मत लीजिए. ये है एक और जो खास करके एक मैं यूथ को ज्यादा एड्रेस करते हुए बात कहना चाहूंगा, द यूथ हु आर इनटू द प्रिपरेशन इकोसिस्टम. एक प्लान बी के ऊपर बड़ी चर्चा होती है जी. इन योर ओपिनियन एंड दिस क्वेश्चन इज इन टू पार्ट्स, फर्स्ट इज इट नेसेसरी टू हैव अ प्लान बी, एंड इफ इट इज नॉट नेसेसरी देन व्हाई, एंड इफ इट इज नेसेसरी देन हाउ शुड वी स्ट्रक्चर इट. इसमें भी देखिए 2-3 चीजें हैं. पहला तो मेरा पर्सनली, मैं ऑलरेडी कॉर्पोरेट में कर चुका था 2 साल, तो मेरे पास था एक रेडी प्लान भी था कि मेरा नहीं होगा. पहले तो मैंने यही सोचा था कि यार 2 अटेम्प्ट दूंगा, नहीं होगा तो वापस चला जाऊंगा, वहां पे कॉन्टैक्ट्स हैं फ्रेंड्स हैं कुछ ना कुछ करके चले जाएंगे वापस. फिर लगा कि यार नहीं, अब तो क्या है 2 साल पढ़ने के बाद तो अब लग रहा है कि अब निकालने लायक बन गए हैं, तो थोड़ा सा और जोर लगाते हैं निकल जाएगा. सो दैट इज अनदर इशू. बट जहां तक प्लान बी की बात रही, तो अगर आपके पास प्लान बी रहता है तो कहीं ना कहीं आपको एक मेंटल पीस वो देता है और आपकी पढ़ाई ज्यादा अच्छी रहती है, आप स्ट्रेस नहीं लेते हो. मुझे तो अब लगता है कि स्टार्टिंग का जैसे बेसिक बुक्स वगैरह है वो आप अगर कुछ और ऑलरेडी जॉब में हो
या कुछ और कर रहे हो तो साथ में भी कर सकते हो, एक एक स्लीपर मोड आप अप्लाई कर सकते हो इनिशियल फेज में, कि जब आप थोड़ा बेसिक बुक्स पढ़ रहे हो, फॉर एग्जांपल आप एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हो या लक्ष्मीकांत हमारी या बेसिक मॉडर्न हिस्ट्री वगैरह, ये सब कुछ भी बुक्स पढ़ना चाहते हो, उसके बाद आप एक्टिव अप्रोच में आके एग्जाम को टैगल करो। एक ये अप्रोच हो सकती है कि कुछ भी ऐसा नहीं कि पहले ही छोड़ दो कि एकदम फुली आके करेंगे, क्योंकि कई बार उसमें क्या है हम अपना टाइम का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन नहीं कर पाते। दूसरी चीज है, किसी का मान लीजिए फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं हुआ, सेकंड अटेम्प्ट नहीं हुआ, एग्जाम नहीं हो रहा है, आपको बहुत ज्यादा स्ट्रेस हो रहा है क्योंकि अनसर्टेनिटी तो है ही है, देन यू कैन गो बैक टू, मतलब आपने जो भी एजुकेशन ले रखी है, अगर आप चाहते हैं मैं फिर से कोई जॉब कर लूं या ऐसा, क्योंकि वो आपसे थोड़ा सा प्रेशर रिलीव ही करेगा, और आप जो पढ़ चुके वो तो आपके अंदर आ गया, तो आप फिर से अपना एक रिचार्ज होके और रिफ्रेश होके वापस आ सकते हो। तो ऐसा मत सोचिए कि यार मतलब मैं थोड़ा सा ऐसा रिट्रीट कर लूंगा एक अटेम्प्ट के लिए तो क्या होगा। तो मैं तो बल्कि ये एडवाइस करूंगा कि आप फिर से 6 महीने के लिए जॉब कर लीजिए, थोड़ा सा आपको मतलब कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप थोड़े नए लोगों से मिल लेंगे, तो एग्जाम में भी हेल्प करेगा। थर्ड थिंग इज कि मतलब बहुत सारे ऐसे आजकल केसेस सोशल मीडिया में भी हाईलाइट हुए हैं कि लोगों ने 5-7 साल लगाए, कोई प्लान भी ऐसा सोचा ही नहीं था, तो फिर उनको लगता है कि हम क्या करें। तो उसमें भी मैं यही कहूंगा कि सबने भी यही बोला है कि यूपीएससी प्रोसेस अगर आपने बहुत ऑनेस्टली करी है और आपने अच्छे से पढ़ा है, चीजों को समझा है, देन एनीवेज यू आर अ बेटर पर्सन एट द एंड ऑफ दैट प्रोसेस। आपको एनरिच करता है, आपकी वर्क एथिक इंप्रूव होती है, तो आप किसी भी फील्ड में उसके बाद जाओगे आप बहुत अच्छा करोगे, तो ऐसा कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। थोड़ा टाइम वेस्ट होता है बट कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेनी है। चाहे आप कॉलेज में पढ़ रहे हो, चाहे आप कोई जॉब कर रहे हो, उसके साथ साथ भी तैयारी की जा सकती है। बिल्कुल। और अगर फिर भी नहीं होता तो भी आगे और बहुत मुकाम है जहां हम अगर सोशल सर्विस भी करना चाहें तो हम बहुत तरीके से बिल्कुल बिल्कुल कर सकते। बहुत ही नेक विचार सुयश के, और उसके साथ साथ द एडवाइस दैट ही गेव इज समथिंग व्हिच इज वेरी प्रैक्टिकल जी। एंड आइडियलिज्म को छोड़ के आई एम अ फर्म बिलीवर इन यू नो प्रैग्मेटिज्म। आज सुयश हम जीएस कोर में है जी। एक छोटा सा अंश जीएस कोर का रहा आपके साथ, उसके बारे में कुछ। जीएस कोर में मैंने अपने आई थिंक 21 वाले अटेम्प्ट में टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी थी मैंने पॉल साइंस की, तो मेरे ऑप्शन में नंबर नहीं बढ़ रहे थे, तो मैंने उस साल सोचा था कि यार मैं और अच्छे से लिखूंगा टेस्ट सीरीज, तो एक वो मैंने किया था, और मॉक इंटरव्यू भी मैंने दिया था जिस साल मेरा 21 वाले एग्जाम में मेरा हुआ था सिलेक्शन, तो मैंने मॉक इंटरव्यू भी दिया था जिसमें मुझे मतलब जो मेरे फाइनल मार्क्स आए थोड़े वैसे ही मार्क्स मिले थे, तो ये थोड़ा सा मेरा एसोसिएशन रहा है जीएस कोर के साथ। So, इतनी बातें हो गई कि क्या करना चाहिए, मेंटल हेल्थ, ये अगर मैं 5 पॉइंट्स में समेटने को कहूं आपसे, जस्ट टू एनकैप्सुलेट दिस थिंग इन 5 पॉइंट्स, दैट वी हैव सीन दैट व्हाट टू डू इज अ लॉट आउट देयर एंड ऑब्वियसली वन पिक्स इट अप एज यू नो इट सूट्स, सम 5 कार्डिनल थिंग्स व्हिच यू वुड सजेस्ट दैट वन शुड नॉट। ओके ठीक है, मतलब फ्रॉम द टॉप ऑफ माइंड मैं स्टार्ट करता हूँ। पहला तो यही है कि आप मतलब थोड़ा सा फोकस रखिए, स्ट्रैटेजी पहले बनाइए, और थोड़ा सा मटेरियल्स जो आप यूज कर रहे हैं उस पर फोकस रखिए कि मुझे इतना ही करना है। हर चीज मार्केट में आप ऐसा फोमो हो जाता है आजकल, है ना, कि फियर ऑफ मिसिंग आउट, कि यार इसने ये खरीदा है या इतना कुछ है, सब कुछ मेरे को रटना है, ऐसा नहीं होता है। आपको आप थोड़ा सा सिलेबस ओरिएंटेड प्रिपरेशन करेंगे तो वो बेटर रहेगा, रादर देन कि मैं सब कुछ पढ़ लूं। ठीक है, तो पहला तो ये है कि बेसिकली भागना नहीं है बहुत सारे सोर्सेस के पीछे। दूसरा है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ कोचिंग के मटेरियल्स और जो मार्केट में आपको मिल रहा है वहीं से आपको नॉलेज मिलती है, तो आप अखबार पढ़ सकते हैं, आप कोई मैगजीन्स वगैरह इकोनॉमिस्ट वगैरह पढ़िए, मतलब जस्ट बी हैप्पी एंड कीप रीडिंग स्टफ, कीप अंडरस्टैंडिंग अबाउट द वर्ल्ड, अबाउट द इश्यूज जो यूपीएससी में पूछे जा रहे हैं, रादर देन कि यार मैं सिर्फ ऐसा रट के लिखाऊंगा, वो वाला अप्रोच नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए। रादर आप समझने पे फोकस करिए कि मैं समझूं चीजें, तो आप फिर वो नेचुरली लिखाएंगे तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। थर्ड है कि डोंट सैक्रिफाइस योर मेंटल हेल्थ फॉर यूपीएससी, क्योंकि उससे क्या है कि आपका ही नुकसान होगा, यूपीएससी तो आप वैसे भी निकाल नहीं पाओगे या बहुत मुश्किल से पाओगे, उल्टा आपको लॉन्ग टर्म में थोड़े से बैड उसके इम्पैक्ट्स ही पड़ेंगे आपके लाइफ पे, तो प्लीज स्ट्रेस मत लीजिए। ऑब्वियसली स्ट्रेस होता है बट उसको
कंट्रोल करिए थोड़ा सा, और जो चीज आपको हैप्पीनेस देती है उनको सैक्रिफाइस करने की जरूरत नहीं है। अल्टीमेटली आप ऑफिसर अगर बन गए यूपीएससी निकाल के, तो डेली में स्ट्रेस रहेगा, तो आप कैसे हैंडल करेंगे उसको? उस फ्रेम ऑफ माइंड से सोचिए, थोड़ा सा चिल रहिए लाइफ में। फोर्थ है कि भटकने से अच्छा थोड़ा मेंटरशिप की तरफ जा सकते हैं आप, कि टॉप ऑफ स्टॉक देखिए, लोगों की सबकी बातें सुनिए, बट एक कंसिस्टेंसी भी रखिए, क्योंकि हजार मुंह हजार बातें, और इसमें कोई ऐसा आइडियल स्ट्रेटजी नहीं है। तो आप सुनिए सबकी, बट थोड़े जो ट्रस्टवर्दी एक दो मेंटर आप पकड़ के, जिनके आप ऊपर आप भरोसा करते हैं, उनसे आप थोड़ा एक कॉन्स्टेंट गाइडेंस ले सकते हैं। यही अभी मेरे माइंड में आ रहा है फ्रॉम द टॉप ऑफ माई माइंड। ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, और स्पेशली अ लॉट मेनी ऑफ द यंगर लॉट ऑफ आवर पॉपुलेशन आर गोइंग टू वॉच दिस, एंड मेंटल हेल्थ, करियर सिक्योरिटी, काफी चीजों पे हमने बात करी। एक आखिरी सवाल, और ये थोड़ा सा पढ़ाई से हटके, मैं उसके बाद ये सेशन समाप्त करूंगा। खेल आपने बताया, स्पोर्ट्स, रैकेट स्पोर्ट्स स्पेशली, उसके अलावा चिल करने के लिए क्या करते हैं? मैं एक्चुअली अब इतना चिल रहा नहीं हूँ। कॉलेज में हम चिल ही करते थे कि ऐसे, मतलब टीवी सीरीज, मूवीज, गेम्स खेलते रहते थे, दोस्तों के साथ बातें करते रहते थे, रोस्ट करते रहते थे एक दूसरे को। अभी तो क्या है, मतलब आई लाइक टू अनवाइंड विद अ बुक, मैं ऐसा मतलब बुक्स पढ़ लेता हूँ, मुझे अच्छा लगता है। तो ये गंभीर हो गए ज्यादा या बस ऐसे ही, या वो सब कर लिया मूड नहीं चिली है, मुझे तो मजा आता है। अब चिल करना क्या है कि यार आप जो एंजॉय करते हैं वो करिए, अब ठीक है मेरे को अच्छा लगता है तो मैं करता हूँ, बाकी कभी कभी ऐसा टीवी सीरीज वगैरह तो चलता ही रहता है कि आप नेटफ्लिक्स देख लो थोड़ा सा खाते खाते, जो कि यूपीएससी प्रोसेस में बहुत लोग करते हैं कि खाते खाते ऐसे माइंड भी रिफ्रेश कर लिया, तो भाई जो नॉर्मल स्टैंडर्ड चीजें हैं, बाकी तो ठीक है। So it was really fun interacting with Suyash today. So we would like to wind this session up. Thanks for watching everyone, and many congratulations to you, Suyash. Thank you so much.